We'll continue from where we stopped in the last class. So we were doing circular motion and we were doing banking of road. Okay. So we had done the concept today. We'll be doing the numericals. So the first question is based on, when a person is going in a circular path and is only dependent on friction. So we had done three cases. When a person moving in a circular path, he has to depend on first only friction, second only banking, and then third combination of friction as well as banking. So that was the ideal case, which actually happens, where there is a combination of friction as well as banking of road, which provides the necessary centripetal force. So we'll be doing all the questions based on all of these three concepts. So first of all, let us do this first question, which is based on a car moving in a circular path where it is dependent only on friction for the necessary centripetal force. So ye question S.C. Verma ka hai. First question from S.C. Verma. So a car has to move on a level turn of radius 45 meter. So एक कार को एक सर्कुलर टर्न में मूव करना है, ठीक है, और इस सर्कुलर टर्न का जो रेडियस है, the radius of the circular turn is 45 meter. R is equal to 45 meter, right? If the coefficient of static friction between the tire and the road is mu s, so coefficient of static friction is mu s 2.0. Find the maximum speed the car can take without skidding. So if you have remembered the formula, you can directly use the formula for your NEET examinations, or you can find it out. We know that the friction is mu s into n. Okay, so this is the friction force. This friction force provides the necessary centripetal force, that is mv square by r. So we have to find the maximum speed. So your friction should be greater and equal to, so friction F, which is mu s into n, should be greater and equal to mv square by r. So n is equal to mg, the normal reaction is equal to weight of the car. So we'll replace it here. This will become mu s mg is greater and equal to mv square by r. M and m gets cancelled. So v square is less and equal to mu s into g into r. Or v is less and equal to root under mu s into g into r. तो अगर तुम्हें तो ये फॉर्मूला याद है, डायरेक्टली यूज कर सकते हो. इतना तुमने प्रैक्टिस किया है कि तुम्हें फॉर्मूला याद हो गया है. सो देन यू कैन वेरी वेल डू दैट. But because you will be doing 11th and 12th syllabus both, it will be difficult to remember the formulas. So v is less than equal to this means v is less than equal to root under a values put kar lo, mu s ka value hai 2.0 into g ka value hai 10 aur r ka value hai 45. Theek hai. So 45 2s are 90 into 10, 900. Root 900 means 30 meter per second. So maximum speed, V maximum is equal to 30 meter per second. Is it clear, bacho? Now, so the next question is based on
A circular track of radius 600 meter is to be designed for cars at an average speed of 180 kilometer per hour. What should be the angle of banking of the road? So this is a question which is based on, you know, only banking, when the centripetal force is provided by only banking. तो तुम्हें पता कैसे चलेगा कि सर फ्रिक्शन नहीं लग रहा यहाँ पे? There is no mention of friction here in the question and there is no value of mu given. So that means friction की बात नहीं हो रही है, बस banking की बात हो रही है ना? तो पहले तो question पढ़ेंगे, क्या पूछ रहा है, क्या data given है, उसके हिसाब से हम decide करेंगे कि क्या चीज पे ये question based है, right? So अब देखो यहाँ पे circular track of radius 600 meter is to be designed for the cars. सर्कुलर ट्रैक है और उस सर्कुलर ट्रैक में जो है बैंकिंग भी हो रखा है, राइट? ये एंगल थीटा हो गया, ये कार है, ये एन हो गया, ये एमजी हो गया, if this is theta, this will be also theta, this is 90 minus theta, this is n, this will become n cos theta and this is n sin theta. So here n cos theta is equal to mg, n sin theta will provide the necessary centripetal force, right? Circular track of radius 600 meter, R is equal to 600 meter दिया हुआ है. Designed for cars at an average speed. V कितना है? 180 kilometer per hour. इसको meter per second में convert करेंगे. So 180 into 5 by 18. So 10 fives are 50 meter per second. ये speed हो गया. ठीक है, तो स्पीड हमें पता है, रेडियस पता है, हमें एंगल निकालना है, थीटा निकालना है. डिवाइड कर दो, ये फर्स्ट इक्वेशन हो गया, ये सेकंड इक्वेशन हो गया. सो 2 डिवाइडेड बाय 1 इफ वी डू, वी हैव n sin थीटा अपॉन n cos थीटा इज इक्वल टू mv स्क्वायर बाय r डिवाइडेड बाय mg. m एंड m गेट्स कैंसिल्ड. This is V square by RG. Okay. N and N gets cancelled. So, tan theta is V square by RG. Put the values. 50 into 50. R is our 600. And G is 10. Okay. Theta is equal to tan inverse 5 upon 12. Should we see this? ठीक है, you leave it here only, क्योंकि तुम्हारे जो options होंगे वो tan inverse के terms में ही लिखा होगा. इसके आगे आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं होगी. क्लियर है बच्चों? ओम क्लियर है बेटा? यस सर. ओके ओके, थैंक यू थैंक यू. सो लेट्स गो टू द नेक्स्ट. Now in this question, I think this question is not complete. I'll just complete the question also. ठीक है. So the road is slippery. So the coefficient of static friction
is only 0.1. Find the maximum safe speed. Find the maximum safe speed at which the car can travel. ठीक है, तो यहां पे देखो बैंकिंग भी दे रखा है और कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी दे रखा है. सो दिस इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ एज वी वर डिस्कसिंग, राइट. सो the question says on fast highways or indoor bicycle tracks the outside edge of the curve is raised, such banking prevents the vehicle from slipping sideways if there is not enough friction to provide the centripetal force. to ye to kahani ho gayi, banking kyun karte hain, theek hai. to generally tum questions dekhoge na usme na ye sab bhi bataya hua rahega, right. question start hota hai yahan se, a car of mass 1000 kg, so m is equal to 1000 kg rounds a circular curve of radius 10 meters. So radius of the circular curve is equal to 10 meters. That is banked at 37 degree to the horizontal. Theta is equal to 37 degree. Right? This angle theta is equal to 37 degree. The road is slippery. So the coefficient of static friction is only 0.1. Right? So mu is equal to 0.1. Now the find the maximum safe speed at which the car can travel. अब देखो क्या होता है यहाँ पे in general जो maximum speed जब ज्यादा होगा तो ये जो है इधर skid करना चाहेगा तो friction किधर लगेगा, अंदर के तरफ लगेगा, जो कि यहाँ पे बता रखा है friction इस direction में लगता हुआ. So let's say हम लोग एक free body diagram बनाए, ये car है, ठीक है, this is angle theta. इसका वेट mg नीचे के तरफ हो गया, ये नॉर्मल रिएक्शन n है, फ्रिक्शन इधर f होगा, ठीक है, और ये एंगल भी थीटा हो गया, ये n cos थीटा हो गया, ये n sin थीटा हो गया, उसके अलावा ये थीटा है, तो ये f cos थीटा इधर ऐड हो जाएगा और f साइन थीटा इधर ऐड हो जाएगा, ठीक. तो अब हम लोग वर्टिकली अगर फोर्स लिखते हैं एम जी प्लस एफ साइन थीटा, राइट. सो एम जी प्लस एफ साइन थीटा इज इक्वल टू एन कॉस थीटा, पहला इक्वेशन. वर्टिकल डायरेक्शन में हम लोग लिख रहे हैं, वर्टिकल में ऊपर एन कॉस थीटा हो गया और नीचे क्या हो गया, एम जी प्लस एफ साइन थीटा. उसके अलावा हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जब लिखेंगे तो एफ कॉस थीटा प्लस एन साइन थीटा इज इक्वल टू एम वी स्क्वायर बाय आर, सेकेंड इक्वेशन हो गया, ठीक है. सो ये हमारे पास दो इक्वेशन है. अब हमें इसको सॉल्व करना है और इसके अलावा एक और चीज हम लोग ये कर सकते हैं कि भाई ये अगर हम लोग n की बात करें, सो n इज इक्वल टू बात करेंगे, सो नॉर्मल रिएक्शन n इज इक्वल टू, या यहाँ पे तो है इसमें, ठीक है. सो फ्रिक्शन फोर्स को हम लोग μs इनटू एन से रिप्लेस कर सकते हैं, तो हमारा जो इक्वेशन बन जाएगा एम जी प्लस म्यू एस एन साइन थीटा इज इक्वल टू एन कॉस थीटा, और यहाँ पे म्यू एस एन कॉस थीटा प्लस एन साइन थीटा एम वी स्क्वायर बाय आर. अब हमें जो जो वैल्यू दिया हुआ है उसको सब्सटीट्यूट कर लेते हैं, एम आर थीटा और म्यू एस का वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है.
ठीक है, एम आर थीटा एंड म्यू एस का वैल्यू दिया हुआ है, हम लोग को एन का वैल्यू पता नहीं है और वी का वैल्यू नहीं पता है, तो एन तो हम लोग रिप्लेस कर लेंगे बेसिकली, इस तरफ एन का टर्म ले आते हैं। सो इसको सॉल्व करेंगे अगर इस इक्वेशन को, सो थर्ड एंड फोर्थ वी आर ट्राइंग टू सॉल्व, वी आर ब्रिंगिंग एन का जो टर्म है इन वन डायरेक्शन इन वन साइड, सो वी विल हैव एन कॉमन ले लिया, कॉस थीटा माइनस म्यू एस साइन थीटा, कॉस थीटा माइनस म्यू एस साइन थीटा इज इक्वल टू एम जी। थर्ड वाले में से वी हैव टेकन दिस टर्म हियर एंड देन टेकन एन कॉमन, सिमिलरली इन द फोर्थ वन इफ यू टेक एन कॉमन यू विल हैव म्यू एस कॉस थीटा प्लस साइन थीटा इज इक्वल टू एम वी स्क्वायर बाय आर, डिवाइड दीज टू, सो फिफ्थ सिक्स्थ डिवाइड फाइव बाय सिक्स, फिफ्थ इक्वेशन को सिक्स्थ इक्वेशन से अगर हम डिवाइड कर लेते हैं, ये हमारा आ जाएगा कॉस थीटा माइनस म्यू एस साइन थीटा म्यूएस कॉस थीटा प्लस ऑफ साइन थीटा इज इक्वल टू एमएम कट जाएगा, यहाँ पे एन और एन कैंसिल हो गया था दोनों में से, सो वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ वी, तो वी स्क्वायर इज इक्वल टू ये आर ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा आर जी, ये वी स्क्वायर को इधर लेके चले गए, आर जी इंटू ये दोनों टर्म इस वाले टर्म को राइट साइड में लेके आएंगे तो रेसिप्रोकल हो जाएगा, म्यू एस कॉस थीटा प्लस ऑफ साइन थीटा डिवाइडेड बाय कॉस थीटा माइनस म्यू एस साइन थीटा। Now put the values. So when you put the values, you have v square is equal to r is 10 and g is 10. So 10 into 10. And then mu s is 0.1 cos 37 is 0.1 cos 37 is 4 by 5. So this is 0.8. साइन थीटा इज 3/5 0.6 डिवाइडेड बाय 0.8 माइनस 0.1 इंटू 0.6, सो दिस विल गिव अस वी स्क्वायर इज इक्वल टू 100, 0.08 प्लस 0.6 सो 0.68 हो जाएगा डिवाइडेड बाय 0.8 माइनस 0.06 0.74 हो जाएगा, सो दिस इज वी इज इक्वल टू 68/74। हो रहा है, दिस इज 9.58। इज इट क्लियर?
क्लियर है बच्चों? यस सर। तो ये हम लोगों ने तीनों तरीके का क्वेश्चन कर लिया एक एक। नाउ व्हाट यू कैन डू इज ट्राई डूइंग दिस क्वेश्चन, या इसको आप घर पे कर लेना, इज नॉट वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ द डेथ वेल है ना, डेथ वेल इसको जनरली इंडिया में जो फेट वगैरह मेला वगैरह लगता है ना, तो वहां पे जनरली तुम देखोगे एक मौत का कुआं जैसा होता है, जहाँ पे कि लोग बाइक वगैरह चला रहे होते हैं या फिर कार वार चला रहे थे। एक मूवी भी आई थी, कौन सी मूवी थी, भारत, भारत करके एक मूवी आई थी सलमान खान की, उसमें वो कार चलाता था गोल गोल कुएं के अंदर, मतलब एक बड़े से इसके अंदर। डू यू रिमेम्बर? यू नो मौत का कुआं, राइट? And anyone else, मतलब Betsy, have you seen it ever in your life? No sir. You have not seen it. Today you have to do a Google search and find it out in YouTube video. What is मौत का कुआ, death well? Okay. Where a biker, what he does, कि there is a well kind of thing, and this biker drives his bike. On the walls of the vertical well, basically. So this is considered to be, and why he is able to do that, we are going to study here, how he is able to do that in terms of physics, explanation in physics. But yeah, you should see that how it actually happens. Okay, so maybe just a sec, huh? Actually happens. So this is Maut ka kuan which I was talking about. Are you able to see the screen? Are you guys able to see the screen? Yes, so this is what is death well, when I spoke about the death well. Is it clear now? Is it clear now to everyone? Yes sir. So this was the death well. So what happens, a motorcyclist is driving in a horizontal circle on the inner surface of a vertical cylinder of radius r. The friction coefficient between the tire of the motorcyclist and surface of cylinder is m. Okay, so the friction coefficient is basically not m, mu. Okay, now find the minimum velocity for which, so we have to find the minimum velocity for which the motorcyclist can do this. V is the speed of the motorcycle and m is his mass. So see what happens, ki the motorcyclist, that the weight of the motorcyclist and the motorcycle will be mg downwards. So friction force will prevent it from falling down. That friction force, how does that friction force comes into picture, is when this person rides the bike in circular motion. So what happens when he moves in a circular motion, there will be this the force by which his bike pushes the wall pushes back his bike with the same force, that is normal reaction. So this normal reaction into mu will give you this friction force. So F is equal to mu into N. So mu n should balance this weight, right? So the maximum friction, F maximum, it should be greater and equal to the weight mg. So that means mu s into n should be greater and equal to mg. Now we know that
n is equal to, this normal reaction is equal to mv square by r, right? So normal reaction is, it provides the necessary centripetal force. So n is equal to mv square by r. So we replace it here. So we get mu into mv square by r is greater and equal to mg. M and m cancel ho gaya. So v square is greater and equal to, so v square is greater and equal to g r upon mu, or v is greater and equal to root under g r upon mu. So death valve mein ek motorcyclist ko minimum itne speed se move karna padega so that he does not fall. So you will notice ki before starting to, you know, climb on the walls, the person is riding the bike on the ground to attain that speed, and then he moves on the, then he moves on that thing. So if you see, initially he would be, initially he is, you know, riding the bike. See, he is riding the bike on the ground to attain that speed, and then he starts on this. You know, once he has achieved that speed, then only he goes and you know, starts rounding off on the wall. Is it clear, bachcha? So pehle jab ye speed aa jayega na, tab wo jaake wall ke upar chadega jisse ki wo gire na. Otherwise seedhe wall pe jayega na, to he'll fall down. The friction force will not be able to balance his weight. Is it clear? Yes, sir. Great. Let's come to the next one. It is always good to, you know, see things and then try to learn, because usse kya hai ki samajh mein zyada better cheez aati hai. Acha, bending of cyclist. अभी क्या है कि यहाँ पे जनरली यू वुड हैव नोटिस्ड कि व्हेनेवर अ बाइकर और अ साइक्लिस्ट, आप ही जब कभी तेजी से साइकिल चलाते होगे ना, तो जब कोई यू नो स्टीप टर्न आता है, तो वी बेंड आर साइकिल इन टुवर्ड्स द डायरेक्शन इन विच द रोड इज बीइंग यू नो रोड इज टर्निंग, इन दैट डायरेक्शन ओनली वी बेंड आर साइकिल और बाइक, है ना. कुछ कुछ बाइकर्स होते हैं जो कि देखोगे कि बहुत तेजी से शहरों में गाड़ी चलाते हैं, मतलब बाइक चलाते हैं, तो वो बिल्कुल ऐसे अपने बाइक को रोड से बिल्कुल टच भी करा लेते हैं कभी कभी, राइट, व्हेन दे आर टर्निंग. हैव यू सीन इट? यस सर, मोस्टली बाइक रेसर्स. सो जनरली यू विल सी दैट दे मेक सर्टेन एंगल विद द ग्राउंड, यू नो, एज इज सीन इन दिस फिगर, राइट. और यहाँ पे भी देखो, जब ये इनको मुड़ना होता है तो बिल्कुल ये टर्न कर जाते हैं इस तरीके से, जिससे कि उनको नेसेसरी फोर्स मिल सके, जो हम लोग अभी बात करेंगे. सो बाइकर्स एंड ऑल, दे जनरली व्हाइल टर्निंग इन अ सर्कुलर ट्रैक, दे बेंड देयर बाइसिकल्स, दे बेंड देयर बाइक्स सो दैट दे आर एबल टू मूव इन अ सर्कुलर पाथ विदाउट स्किडिंग. So they are able to move in a circular path without skidding or falling down. So suppose a cyclist is going at a speed v on the circular horizontal road of radius r, which is not banked, hai na, jahan pe banking nahi hai. So consider a cycle and rider together as the system. The center of mass c of the system is going in a circle with the center at o and radius r. So this is the center of mass. He is going in a circle with radius r and center o. Okay. Let us choose o as the origin, oc as the x axis, and vertically upward as the z axis. This frame is rotating at an angular speed omega. Right. So ye frame kya hai? Angular speed mein move kar raha hai omega se. About the z-axis. In this frame, the system is at rest. Since we are working from the rotating frame of reference, we will have to apply a centrifugal force on each particle. The net centrifugal force. ये जो bike पे बैठा है, इस आदमी के ऊपर एक centrifugal force लगेगा, right? तो अब centrifugal force क्या है? mv square by r के बराबर है, right? Now
the normal reaction, this is the normal reaction. Okay, so the forces here, mv square by r and mg, this will provide the rotating effect at this point. So basically, agar isko girna nahi hai, to rotational equilibrium mein hona hai is point ke about, right? So the forces which are acting, the friction force, which is you know stopping it from skidding in this direction. ये जो tire का क्या tendency होगा, इधर move करने का tendency होगा, तो friction अंदर के तरफ लगेगा. Normal reaction इस तरह ऊपर के तरफ लग गया, right? So friction force, normal reaction इधर. ये जो है, this is your centrifugal force which is acting and the weight mg. अब हम लोग क्या कर रहे हैं, ये एक फोर्स इधर लग रहा है इस पॉइंट ए पॉइंट के अबाउट रोटेशनल इक्विलिब्रियम के लिए लिखेंगे. सो रोटेशनल इक्विलिब्रियम के लिए ये देखो, ये एफ और एन तो इसी पॉइंट से पास कर रहा है, तो इनका टॉर्क इस पॉइंट के अबाउट नहीं होगा. टॉर्क इज मोमेंट ऑफ फोर्स, है ना, रोटेशनल इफेक्ट ऑफ फोर्स. सो हम लोग को पता है कि टॉर्क इज डिफाइंड एज आर क्रॉस एफ, राइट? So R cross F means if there is a force acting on an object and the perpendicular distance of that force from the axis of rotation, this perpendicular distance, if it is R, then we say that this torque, ये जो force इस point के about torque लगाएगा, rotating effect लगाएगा, ये इसको क्या चाहेगा, इधर rotate करने के लिए, तो उसका जो rotating इफेक्ट है उसको टॉर्क से मेजर करते हैं. दैट इज इक्वल टू आर क्रॉस एफ. आर इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो गया और एफ ये फोर्स हो गया. तो आर क्रॉस एफ से हम लोग को इसका रोटेटिंग ये निकलेगा. अब ये एम वी स्क्वायर बाय आर इसके अबाउट रोटेट करेगा, मतलब इस पॉइंट के अबाउट इसको किधर रोटेट कराएगा, इस डायरेक्शन में, और एम जी इसको इस डायरेक्शन में, मतलब ये एंटी क्लॉक वाइज डायरेक्शन और ये क्लॉक वाइज डायरेक्शन दोनों इक्वल होगा तभी ये रोटेशनल इक्विलिब्रियम में होगा. सो this is mv square by r into this length cd and mg into this length ad. These should be equal. mv square by r into cd should be equal to mg into ad. Okay, so m and m gets cancelled here. Okay, and then we solve the equation as per the data which is being given. So the concept is for this cyclist, you know, to be able to move in a circular path, the torque due to the centripetal force and the torque due to the weight mg, they should balance each other. Okay, tab fir hum log ko wo pata chalta hai ki kitne angle pe usko bend hona hai. सो फॉर एग्जाम्पल, सो जैसे हम लोग यहाँ पे ही कर रहे थे, जो हम लोगों ने टॉर्क किया था इसमें, राइट, इफ वी अंडरस्टैंड हियर, आई विल ड्रॉ इट हियर ओनली. सो दिस वाज द नॉर्मल रिएक्शन एंड दिस वाज द फ्रिक्शन फोर्स. This is, let's say, the biker. This point is center of mass. At the center of mass, this is the force which is being applied, mv square by r, and the weight mg, bring it here. Now this point is c, this is d, this is a, right? So mg into ad, G into AD is equal to mv square by r into CD, right? अब जब हम लोग ये कह रहे हैं कि कितने एंगल से ये मूव करेगा, मतलब ये एंगल थीटा अगर हम लोग मान लेते हैं, सो वील हैव AD upon CD is v square by rg. अब देखो ये AD है, ये CD है, तो इस ट्राइंगल में ये एंगल थीटा है, AD अपॉन CD क्या हो जाएगा, दिस AD अपॉन CD इज tan थीटा. सो tan थीटा इज v स्क्वायर बाय rg. सो इफ यू हैव टू फाइंड कि कितने एंगल से मूव कर रहा है, तो दिस इज tan इनवर्स ऑफ v स्क्वायर अपॉन rg.
Is it clear? So that's what is being said here. The cyclist bends at an angle tan inverse v square by rj. है ना, ये वर्टिकल से कितना बेंड कर गया साइक्लिस्ट, थीटा एंगल से, एंड दैट थीटा इज इक्वल टू टैन इनवर्स वी स्क्वायर बाय आरजे. ये पूछो है बच्चों. So let's move to the next now. So the question is, a cyclist riding at a speed of 14 root 3 meter per second takes a turn along a circular road of radius 20 root 3 meter. So let's say this is a circular road and the cyclist is, you know, moving in this direction, right? So we have to find, so v here is equal to 14 root 3 meter per second, and the radius of the road r is equal to 20 root 3. What is his inclination with the horizontal? So we have to find this angle, sorry, alpha. Okay, with the horizontal, they are saying with the horizontal. So now we know that this is mg and this force is mv square by r, right? So let's say we have a triangle ABC. Okay, so this is alpha. We know that mv square by r into ac, mg into bc. So this will give us ac by bc is equal to g by v square by r, or rg by v square. AC by BC यहाँ पे tan alpha होगा, tan alpha is RG 20 root 3 into 10 by V square 196 into 3, ठीक है, 9.80 कर लो, ये ज्यादा अच्छा रहेगा, ये cancel हो जाएगा फिर आराम से, इसको cancel करेंगे ये root 3 हो गया, 9.8 98 into 2, 196, ये हो गया 1 by root 3. So alpha is equal to 30 degrees. Is it clear? So you can write it for rotational equilibrium.
क्लियर है बच्चों, आगे समझ? ओम और जयशंकर आ गया बेटा समझ? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सो दीज आर ऑल साइक्लिस्ट क्वेश्चन ओनली विच यू कैन ट्राई। Now we'll do motion in a vertical circle. So vertical circle में क्या होता है कि कोई भी object को आपने let's say एक किसी पत्थर को एक string से आपने thread से आपने बांध रखा है string से और string को vertically ऐसे इस तरह से rotate कर रहे हैं। तो जब इसको string को vertically rotate करोगे तो ये साथ में जो ये पार्टिकल अटैच है ये इस तरह से सर्कुलर मोशन में मूव करेगा, राइट? तो चार पोजीशंस हैं जहां पे कि इसके पोजीशन को हम लोग को स्टडी करना चाहिए, है ना, विच इज इम्पॉर्टेंट। तो ये चार पोजीशंस हैं, यहाँ पे वेलोसिटी क्या होगा, है ना, और कितना टेंशन होना चाहिए जिससे कि स्ट्रिंग जो है टाइटली मूव कर जाए, बिना स्ट्रिंग स्लैक किए हुए ये ऑब्जेक्ट सर्कुलर पाथ में चला जाए। तो ये सारी चीजें जो है इज बीइंग स्टडीड हियर जो अभी हम लोग करेंगे। सो मोशन इन अ वर्टिकल सर्कल, रेफर फिगर बिलो, कंसिडर द मोशन ऑफ अ बॉडी टाइड इन अ स्ट्रिंग ऑफ लेंथ आर। सो इस स्ट्रिंग का जो लेंथ है वो कितना है, आर रेडियस के बराबर है। वर्ल्ड इन अ वर्टिकल सर्कल हैविंग इट्स सेंटर एट ओ, लेट थीटा इज द एंगल मेड बाय द स्ट्रिंग विथ वर्टिकल एट एनी टाइम। तो किसी मोमेंट पे जो एंगल बना रहा है ये स्ट्रिंग वर्टिकल से, मतलब तो ये वर्टिकल डायरेक्शन से जो स्ट्रिंग एंगल बना रहा है, लेट्स से दैट इज इक्वल टू थीटा। वी इज द वेलोसिटी ऑफ द बॉडी एट दैट टाइम, ठीक है। तो जो वी है दैट इज द वेलोसिटी एट दैट मोमेंट, यहाँ पे इस मोमेंट पे जो वेलोसिटी था दैट इज इक्वल टू वी, ठीक है। फोर्सेस एक्टिंग ऑन द बॉडी आर, तो इस पे क्या क्या फोर्सेस लग रहा है? पहला फोर्स लग रहा है टेंशन टी, जो कि स्ट्रिंग इसको पुल कर रहा होगा रेडियली इनवर्ड, तो ये हो गया टेंशन टी। उसके अलावा एमजी, वेट ऑफ द बॉडी एक्टिंग वर्टिकली डाउनवर्ड, यहाँ पे नीचे की तरफ एक वेट लग रहा है, दिस इज वर्टिकली डाउनवर्ड, राइट। एंड वी रिजॉल्व एमजी इंटू टू कॉम्पोनेंट्स, ये एंगल थीटा है, ये भी एंगल थीटा होगा, इसके दो कंपोनेंट हो गए, एक हो गया mg cos थीटा और एक हो गया इधर परपेंडिकुलर mg sin थीटा। तो ये हो गया जो रेडियली आउटवर्ड, दिस इज mg cos थीटा, और एक टेंजेंशियल डायरेक्शन में दैट इज mg sin थीटा। सो वी रिजॉल्व mg into two components, वन इज mg cos थीटा एंड अदर इज mg sin थीटा, एक्टिंग अलोंग रेडियली, है ना, अवे फ्रॉम द सेंटर, now acting along tangent to the circle. So one is acting along radially away and other is along the tangent, mg sin theta. Okay. So now net radial force, we know that the radial force provides the necessary centripetal force. तो अंदर की तरफ क्या फोर्स लग रहा है टी और बाहर की तरफ रेडियली आउटवर्ड mg cos थीटा, तो अंदर की तरफ जो फोर्स लगेगा रेडियली इनवर्ड इज टी माइनस mg cos थीटा एंड दैट वुड प्रोवाइड द नेसेसरी सेंट्रिपिटल फोर्स। सो mg cos थीटा को राइट साइड लेके चले जाएंगे तो टेंशन टी इज इक्वल टू mv स्क्वायर बाय r प्लस ऑफ mg cos थीटा, राइट। एज द बॉडी मूव्स इन अ वर्टिकल सर्कल इट वेलोसिटी चेंजेस ड्यू टू ग्रेविटी एक्टिंग डाउनवर्ड, तो जैसे जैसे ये इधर मूव करेगा यहाँ पे वेलोसिटी क्या होगा, कम होता जाएगा जैसे जैसे ऊपर जाएगा, ठीक है, राइट। हर पॉइंट पे वेलोसिटी कम होता जाएगा और यहाँ पे मिनिमम वेलोसिटी होगा जो कि उस ऑब्जेक्ट का हम रखेंगे जो कि इसको पूरे सर्कुलर मोशन में ही रखे, है ना, सर्कुलर मोशन का ट्रैक नहीं चेंज होना चाहिए, मतलब टेंशन जो है इसमें कम जीरो हो जाएगा बट जस्ट जीरो होगा,
ठीक है, जिससे कि ये ऑब्जेक्ट इधर पास कर जाए, जैसे जैसे फिर नीचे आएगा टेंशन भी इंक्रीज करेगा और स्पीड भी इंक्रीज करेगा. सो एज द बॉडी मूव्स इन अ वर्टिकल सर्कल इट्स वेलोसिटी चेंजेस ड्यू टू ग्रेविटी एक्टिंग डाउनवर्ड. एट लोएस्ट पॉइंट इट इज मैक्सिमम एंड द हाइएस्ट पॉइंट इट इज मिनिमम. सो वेलोसिटी विल बी मैक्सिमम एट द लोएस्ट पॉइंट एंड मिनिमम एट द हाइएस्ट पॉइंट. इट इज क्लियर फ्रॉम इक्वेशन वन एट डिफरेंट positions of theta of the body, magnitude of tension T will be different for different position. Tension T भी जो है position के हिसाब से change करेगा, theta के value पे dependent है. That is, so T will be minimum when cos theta is minimum, that is when cos theta is minus 1, right? T minimum कब होगा? जब theta minimum होगा. तो theta minimum कब होगा? जब cos theta minus 1 होगा. Cos theta minus 1 कब होता है? जब theta 180 degree होता है. थीटा 180 डिग्री मतलब ऑब्जेक्ट यहाँ पे आ गया, इस समय टेंशन मिनिमम होगा, राइट? सो दिस इज बिकॉज़ द वेट विल ट्राई टू ब्रिंग इट डाउन, राइट? सो टी मिनिमम इज इक्वल टू टेंशन टी, हम लोगों ने किया एम वी स्क्वायर बाय आर प्लस एम जी कॉस थीटा. कॉस थीटा का वैल्यू मिनिमम क्या हो जाएगा? माइनस वन. सो टी मिनिमम इज इक्वल टू एम वी स्क्वायर बाय आर माइनस ऑफ एम जी. और एम वी स्क्वायर, ये v कहाँ पे है? ये हाईएस्ट पॉइंट पे. h जो है ये हाईएस्ट पॉइंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, l जो है ये लोएस्ट पॉइंट को रिप्रेजेंट कर रहा है. सो मिनिमम टेंशन इज इक्वल टू m इनटू वेलोसिटी एट द हाईएस्ट पॉइंट का स्क्वायर अपॉन r माइनस ऑफ mg, राइट? सो ये तुम ऐसे भी समझ सकते हो, यहाँ पे अगर कोई बॉडी है तो इस पे टेंशन t नीचे की तरफ होगा, mg भी नीचे की तरफ होगा, और इसका जो नेट होता है मतलब T प्लस mg, ये दोनों मिल के सेंट्रिपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहे होंगे mvh स्क्वायर अपॉन r. सो T क्या हो जाएगा? mvh स्क्वायर अपॉन r माइनस ऑफ mg. इसको ऐसे भी समझा जा सकता है, ये थीटा और ये सब का मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू करके भी समझा जा सकता है. दूसरा हम लोग फोर्स के हिसाब से भी समझ सकते हैं कि T और mg दोनों नीचे की तरफ है, जो कि इसको नेसेसरी सेंट्रिपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा है, विच इज इक्वल टू एम वी एच स्क्वायर अपॉन आर. या फिर ऐसे कर लो कि इस पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है एम वी एच स्क्वायर अपॉन आर, तो टी प्लस एम जी विल बी इक्वल टू एम वी एच स्क्वायर अपॉन आर इफ इट हैज टू मूव इन अ मूव इन अ वर्टिकल इक्विलिब्रियम. क्लियर है बच्चों? Now tension in the string will be maximum when cos theta is maximum. Maximum tension कब होगा? जब ये lowest point पे होगा, यहाँ पे होगा, right? इस समय tension maximum होगा. क्यों? क्योंकि tension ऊपर की तरफ लग रहा है और यहाँ पे mg नीचे की तरफ लग रहा है, तो T minus mg will provide necessary centripetal force mvl square upon r. Maximum tension is equal to mvl square upon r plus of mg. है ना? तुम उससे भी निकाल सकते थे कि भाई उसमें cos theta का वैल्यू 1 दे दोगे, theta is equal to 0 डिग्री पे मैक्सिमम होता है, तो theta 0 डिग्री कब होगा? जब ये यहाँ पे होगा ऑब्जेक्ट, तो cos theta 1 पुट कर लोगे तो t maximum is mvl square upon r plus mg cos theta था. cos theta की जगह हम लोग क्या पुट करेंगे? प्लस 1. सो m plus of mg हो गया मैक्सिमम टेंशन. सो बॉडी विल मूव ऑन द सर्कुलर पाथ ओनली and only if T minimum is greater and equal to zero. मतलब highest point पे tension zero या zero से ज़्यादा है, तभी ये circular motion में move करेगा. Otherwise ये अगर T minimum जो है ये positive नहीं है, मतलब it is not a positive value, negative value, तब ये क्या हो जाएगा? Slack हो जाएगा, string ढीला हो जाएगा और ये यहीं पर से ऐसे कहीं पे गिर जाएगा, मतलब ये पूरा circle नहीं complete करेगा. So T minimum at the topmost point should be greater and equal to zero if the body has to move in a circular path, so that string does not become slack at any point. Slack मतलब ढीला नहीं हो जाता है किसी भी point पे. Slack string will mean that body leaves the circular path. Slack string का मतलब क्या हो गया? Body circular path नहीं लेके circular path के पहले ही ये leave कर जाएगा circular path. So minimum tension
at the highest point, the minimum tension is mvh square by r minus mg. So तुमको ये निकालना है कि स्पीड क्या होगा हाईएस्ट पॉइंट पे. मान लो तो ये देखो, ये जो टी मिनिमम है मतलब एम वी एच स्क्वायर अपॉन आर माइनस एम जी, ये जो हमारा मिनिमम टेंशन है, दिस हैज टू बी ग्रेटर एंड इक्वल टू जीरो, और एम वी एच स्क्वायर अपॉन आर शुड बी ग्रेटर एंड इक्वल टू एम जी. सो दैट मीन्स वी एच स्क्वायर शुड बी ग्रेटर एंड इक्वल टू आर जी, और वी एच should be greater and equal to root under r. Clear? तो मतलब जो minimum velocity होगा ना should be greater and equal to root under r g. Minimum tension should be greater and equal to zero. Clear है बच्चों? Yes sir. अब हम लोग अलग अलग पोजीशन पे लेंगे, है ना. दो और पोजीशन, एक हॉरिजॉन्टल पोजीशन. हम लोगों ने यहाँ पे ये पोजीशन लोएस्ट पोजीशन पे निकाल लिया, हाईएस्ट पोजीशन पे निकाल लिया. अब हम लोग यहाँ पे इस पोजीशन पे अगर हम लोग कंसिडर करें, तो यहाँ पे हम लोग जो है इसको कैलकुलेट करने के लिए, राइट, तो हम लोगों ने हाईएस्ट पॉइंट पे वी एच इज इक्वल टू रूट अंडर जी आर निकाल लिया, is greater and equal to root under gr. हमें lowest point पे अगर velocity निकालना है, अब work energy वाला जो concept है, conservation of energy, उसको हम लोग समझेंगे. ये total जो distance है, height है, ये 2r हो गया, r radius and r radius total 2r हो गया. यहाँ पे अगर हम लोग potential energy zero ले लेते हैं इस point पे, इस ये वाला जो position, इसको potential energy zero point ले लेते हैं. काइनेटिक एनर्जी इज हाफ एम वी एल स्क्वायर. यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा एम जी इंटू टू आर, है ना, एम जी इंटू एच मतलब एम जी इंटू टू आर, और काइनेटिक एनर्जी यहाँ पे हो जाएगा हाफ एम वी एच स्क्वायर. अब बिकॉज एनर्जी कंजर्व्ड होना है, तो सम ऑफ पोटेंशियल प्लस काइनेटिक एनर्जी एट एल शुड बी इक्वल टू सम ऑफ पोटेंशियल प्लस काइनेटिक एनर्जी एट एच. तो एल पॉइंट पे पोटेंशियल प्लस काइनेटिक एनर्जी मतलब जीरो प्लस हाफ एम वी एल स्क्वायर विल बी इक्वल टू हाफ एम वी एच स्क्वायर प्लस एम जी इंटू टू आर. सो विच इज द लाइट ऑफ इक्वेशन, विच इन द लाइट ऑफ इक्वेशन फोर गिव्स दिस, सी half mvl square should be equal to half mvh square plus mg into 2r. अब m cancel कर देंगे यहाँ पे, right? और 2 से multiply कर देंगे, तो हम लोग को क्या निकल आएगा, vl square is equal to vh square plus 2gr. vh square क्या है हमारा, root under gr है, right? So vl square is equal to, और ये 2 से मल्टीप्लाई किया था, 2 इंटू 2 मतलब 4gr हो गया. vh स्क्वायर gr है प्लस 4gr कर देंगे तो ये 5gr हो गया. सो वेलोसिटी एट द लोएस्ट पॉइंट विल बी इक्वल टू रूट अंडर 5gr. सो vl इज इक्वल टू रूट अंडर 5gr और वेलोसिटी एट द लोएस्ट पॉइंट इज ग्रेटर एंड इक्वल टू रूट अंडर 5gr. So that is for loop, for looping the loop, minimum velocity at lowest point must be root under 5gr. Now maximum tension, T maximum. So यहाँ पे देखो T minimum is greater and equal to zero. अब हम लोग को maximum tension यहाँ पे इस point पे maximum tension निकालना है. तो यहाँ पे अगर tension निकालना होगा, हम लोग को पता है, हम लोगों ने लिखा था कि T maximum is equal to mg, right? इस पॉइंट पे जो टेंशन होगा mg इधर, और T minus mg is mv square by r. तो T is equal to mg plus mvl square upon r. So ये maximum tension का बात कर रहे हैं. So
सो टी मैक्सिमम अगर कैलकुलेट करोगे ना तो दिस विल बी एम जी एम वी एल स्क्वायर. वी एल स्क्वायर क्या है? 5GR है. तो ये 5MG के बराबर हो जाएगा, तो ये 6MG हो गया. तो बेसिकली मैक्सिमम टेंशन इज ग्रेटर इन इक्वल टू 6MG, राइट. सो इन केस ऑफ मोशन इन अ वर्टिकल प्लेन टेंशन इज, तो यहाँ पे देखो टी मिनिमम इज ग्रेटर एंड इक्वल टू जीरो, वी मिनिमम इज ग्रेटर एंड इक्वल टू √GR, वी मैक्सिमम इज ग्रेटर एंड इक्वल टू √5GR, टी मैक्सिमम इज ग्रेटर एंड इक्वल टू 6MG. अब ये जब यहाँ पे वेलोसिटी निकाल लिया है आपने, तो यहाँ पे भी वेलोसिटी निकाल सकते हैं सेम एनर्जी कंजर्वेशन से. यहाँ पे हाइट कितना होगा, आर होगा, तो उससे हम लोग यहाँ पे वेलोसिटी निकाल सकते हैं. सो अगर हम लोग को अब एम पॉइंट पे निकालना है, इस पॉइंट पे हमें ये पॉइंट पे स्पीड पता चल गया है, राइट. ये जो है हम लोग का यहाँ इस पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी जीरो, काइनेटिक एनर्जी हाफ एम वी एल स्क्वायर विच इज इक्वल टू हाफ इंटू एम इंटू वी एल इज 5GR. ठीक है, यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी इज इक्वल टू एम जी इंटू आर, ये जो हाइट है इसका हाइट आर हो गया, तो एम जी इंटू आर. काइनेटिक एनर्जी इज हाफ एम वी एम स्क्वायर. एनर्जी कंजर्वेशन कर लेंगे, एम जी आर प्लस हाफ एम वी एम स्क्वायर इज इक्वल टू पोटेंशियल एनर्जी जीरो प्लस 5MgR अपॉन टू. ठीक है, सो हाफ एम वी एम स्क्वायर इज इक्वल टू 5MgR बाय टू माइनस ऑफ एम जी आर. So this is 3MgR upon 2. So Vm, देखो M और M cancel हो गया, 2 और 2 cancel हो गया. So this will give us Vm square is equal to 3GR और Vm is equal to root under 3GR, है ना. So Vm is root under 3GR. और उसी तरह यहाँ पे टेंशन भी फिर हम लोग निकाल सकते हैं. क्लियर है बच्चों? यस सर. So same thing is mentioned here. So tension we have already calculated. Now we'll do one question which is based on this vertical circle. तो आप लोग notice किए होंगे बचपन में हम लोग जब है ना बहुत ये खेलते वेलते थे बाथरूम में पानी भर भर के बाल्टी में, है ना. तो उसको क्या करते थे, बाल्टी में पानी भर के जोर जोर से ऐसे गोल गोल घुमाते थे तो ऊपर जाने पर पानी नहीं गिरता. Have you seen that experiment? किया है कभी बचपन में? Yes, sir. तुम्हारा तो बचपन अभी ही है, वैसे बड़े कहाँ हो गए तुम लोग. तो तुम लोग मतलब ये किए होगे, मतलब गांवों में हम लोग बाल्टी को ऐसे गोल गोल घुमा करके दिखाते थे कि जादू देखो पानी नहीं गिरेगा, लेकिन उसको स्पीड से घुमाना पड़ता था, राइट. तो पानी नहीं गिरेगा इसका रीजन ये है कि जो पानी जो बकेट के अंदर है उसके ऊपर एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा होता था जो कि इसके वेट को बैलेंस कर रहा होता. So, इसीलिए पानी नहीं गिरता है टॉप सरफेस पे भी, राइट. तो लेट अस ऑब्जर्व, अ सिलिंड्रिकल बकेट फिल्ड विथ वाटर इज वर्ल्ड अराउंड अ वर्टिकल सर्कल ऑफ रेडियस आर. तो हम लोगों ने इसको एक सर्कल में इसको ये कर रखा है और इस सर्कल का जो रेडियस है दैट इज इक्वल टू आर. वॉट कैन बी द मिनिमम स्पीड एट द टॉप ऑफ द पाथ. यहाँ पे क्या मिनिमम स्पीड हम लोग को मूव कराना होगा, वी. ठीक है, सो इसका मिनिमम स्पीड क्या होगा एट द टॉप. सो व्हाट कैन बी द मिनिमम स्पीड एट द टॉप ऑफ द
path if the water does not fall out from the bucket. If it continues with this speed, what normal contact force the bucket exerts on water at the lowest point of the path? यहाँ पे अगर कंटिन्यू कर रहा है तो यहाँ पे नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स कितना बकेट में जो पानी भरा है वो कितना बकेट बकेट जो है पानी के ऊपर कितना नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स लगाएगा वो भी निकालना है. टॉप पॉइंट पे मानो इसमें जो ऊपर जितना पानी भरा है अगर ये पानी को नहीं गिरना है तो यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन जो है जस्ट जीरो होगा यहाँ पे इसके वजह से, राइट. सो नॉर्मल रिएक्शन नीचे की तरफ है तो एन प्लस mg will provide mv square upon r, capital M कर लेते हैं, right. Now n has to be greater and equal to zero, so that means mv square by r, n क्या हो जाएगा, n is equal to mv square by r minus of mg. Your normal reaction contact force should be greater and equal to zero, तभी तो पानी नहीं गिर रहा है. पानी जो है बेस से मतलब उसके बॉटम से सटा हुआ है, वो कब सटा होगा, जब नॉर्मल रिएक्शन जो है ग्रेटर देन जीरो होगा. सो एन हैज टू बी ग्रेटर एंड इक्वल टू जीरो, उस केस में एम वी स्क्वायर बाय आर माइनस एम जी, जो हम लोगों ने एन का वैल्यू यहाँ निकाला है टॉप सरफेस पे, नीचे एन लग रहा है ना, एम जी नीचे लग रहा है, एन प्लस एम जी विल प्रोवाइड एम वी स्क्वायर बाय आर, ठीक है. So, ये mv square by r minus mg has to be greater and equal to zero, or mv square by r should be greater and equal to mg, v square by r should be greater and mm cancel कर लो, or v square is greater and equal to rg, right? So v is greater and equal to root under gr. So हमें अगर minimum स्पीड निकालना है तो v मिनिमम इज इक्वल टू रूट अंडर जी आर, इतना स्पीड से घुमाना पड़ेगा अगर इसको पानी जो है इसमें से ना गिरे तो. इसके लिए अगर इस स्पीड से जा रहा है व्हाट नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स है ना, इफ इट कंटिन्यूज विद दिस स्पीड, स्पीड कॉन्स्टेंट है, मतलब यहां पे भी स्पीड वही है, यहां पे भी जो स्पीड है that is equal to root under gr only. आपको निकालना है इस पॉइंट पे नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स कितना होगा. तो इसमें देखो आप नीचे की तरफ वेट mg है और नेसेसरी सेंट्रिपिटल फोर्स जो है n माइनस mg इज इक्वल टू एम वी स्क्वायर बाय आर हो गया. सो n हैज टू बी इक्वल टू mg प्लस एम वी स्क्वायर, मतलब gr अपॉन r. So n is equal to mg plus mg twice of mg. Clear है बच्चों? तो minimum point पे जो जो lowest point है वहां पे जो normal reaction होगा twice mg के बराबर हो जाएगा. Is it clear? क्लियर है बच्चों, समझ में आ गया? यस सर. ठीक है, वील स्टॉप हियर फॉर द डे, है ना, और इसके आगे हम लोग अब नेक्स्ट क्लास में करेंगे थोड़ा सा, बस मतलब आई थिंक कि ऑलमोस्ट खत्म हो गया, कुछ और क्वेश्चंस हम लोग कर लेंगे और नेक्स्ट वीक में. तुम लोग अब जो है डीपीपी वगैरह भेजेंगे जो वो करना, मतलब इस वीकेंड पे तुम्हें व्हाट यू नीड.